Assalamu alaikum dear students. I hope so you all are fine. Welcome to Education for All. In this video we'll study regarding the sneezing. achoo जिंदगी में कभी ना कभी तो आपको छींक आई होगी। तो कभी आपने सोचा कि छींक में होता क्या है और ये आती कब कब है। तो आज हम इसी बारे में देखते हैं जी, छींक आती क्यों है। फर्स्ट ऑफ ऑल, स्नीजिंग इज अ नेचुरल फिनोमिना। ये कोई आर्टिफिशियल फिनोमिना नहीं है, बल्कि ये हमारी बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म आप कह सकते हो, रिलेटेड टू एलर्जेंस। आपके नॉस्ट्रल्स में या थ्रोट में कोई एलर्जेंस गए हैं, वो पोलन ग्रेन हो सकते हैं, वो वायरस हो गए हैं, या कोई इरिटेंट चला गया है, तो उसने जाके क्या किया, जो हमारे स्टिमुलस हैं, जो रिसेप्टर्स हैं, उनमें स्टिमुलाई क्रिएट किया है, स्टिमुलस क्रिएट किया है और इंपल्स लीड करेगी टुवर्ड्स द ब्रेन। जब ब्रेन की तरफ जाएगी तो वहां पे होता है हमारा स्नीजिंग सेंटर। स्नीजिंग सेंटर क्या करता है जी, वो रिस्पॉन्स देता है बॉडी को कि अब छींक आनी चाहिए। छींक क्यों आए, जो कि हमारी बॉडी में जो फॉरेन पार्टिकल्स आ गए हैं, एलर्जेंस आ गए हैं, पोलन्स आ गए हैं, उनको बाहर निकाल दिया जाए। ठीक है, इसी वजह से क्या होता है कि एक जो है फोर्सफुल एक्सपायरेशन होती है। एक्सपायरेशन कहते हैं कि हवा का हमारी बॉडी से बाहर की तरफ मूव करना, फ्रॉम द लंग्स टू आउटसाइड द बॉडी। ठीक हो गया। जैसा कि आप जानते हैं कि ब्रीथिंग के दो स्टेप होते हैं, सांस लेने के दो स्टेप होते हैं। पहले सांस अंदर जाते हैं, फिर सांस जो है वो बाहर आता है। तो सांस के बाहर के अमल को कहते हैं एक्सपायरेशन। तो स्नीजिंग में क्या हो रहा है, फोर्सफुल एक्सपायरेशन हो रही होती है, जिसमें हमारी जो है वो डायाफ्राम इन्वॉल्व होता है, हमारे रिस्पिरेटरी मसल्स इन्वॉल्व होते हैं, और हमारा कह लो कि कंप्लीट जो है वो हमारा जो रिस्पिरेटरी पाथवे है वो इन्वॉल्व होता है, जिससे जो है वो हवा गुजर के आती है। ठीक है। अब आपने देखा होगा कि जब आपको स्नीज आती है, आती कब है, फर्स्ट ऑफ ऑल देख लेते हैं। आपने देखे जब आप अचानक किसी गर्म जगह से ठंडी जगह पे जाते हैं। ठीक है, आप रूम से निकले, रूम में अंधेरा था, आप लाइट में आ गए, फिर छींक आने के चांसेस होते हैं। कोई डस्ट, आप रूम में गए हैं और रूम में झाड़ू वगैरह लगाया जा रहा है तो आपको छींक आ जाएगी। हो क्या रहा है जी, डस्ट वगैरह चली गई है नाक में। आप अगर पोलन से एलर्जी है तो आप बाहर गए हैं खेतों में, वहां पे पोलन आपके नाक में चले गए हैं तो आपको छींक आ जाएगी। सो इट्स अ डिफेंस मैकेनिज्म दैट प्रोटेक्ट योर बॉडी, जो आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है। ठीक है। तो इसमें एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूँ, मजे की बात यह है कि जब हम छींक लेते हैं तो हमारी आंखें बंद हो जाती हैं। इट्स बेसिकली अ नेचुरल रिस्पॉन्स ऑफ द बॉडी। जिस तरह आप कहें कि आप गर्म चीज को टच करेंगे तो आप अपना फौरन हाथ खींच लेते हैं। सो इट्स अ इनवॉलंटरी रिस्पॉन्स। बेसिकली जो हमारे हाथ, आप किसी चीज को आप छू रहे हैं, ये स्केलेटल मसल को कंट्रोल करना, ये हमारी विल के अकॉर्डिंग है, यानी कि वॉलंटरी है। लेकिन आप अचानक किसी गर्म चीज को टच करते हैं तो इनवॉलंटरी हो जाता है। सो दी सो दिस इज रिलेटेड टू स्नीजिंग। कि स्नीजिंग होती क्यों है, होती कैसे है और इसका काज क्या है। ठीक है। तो ये कुछ इसका मैकेनिज्म था। किस चीज की समझ ना आई हो या कोई टॉपिक हो इसके रिलेटेड, you can comment and inshallah I will make a video over it. Thank you so much for your time.